स्विफ्ट डीजल कार और एंड पेट्रोल 2012-13 16 तक जो मैन्युफैक्चरिंग है उसमें स्टीयरिंग रैक आप देख सकते हो सोना कंपनी की यूज़ होती है। राने और सोना, तो इससे पहले जो निकली है वो सोना की निकली है, अब ये राने की है। वेंडर बदलते रहते हैं। अदरवाइज अगर हम राने या सोना की बाहर से लेते हैं तो क्वालिटी का अंतर हो जाता है ना, फर्स्ट और सेकंड का। जो मार्केट में मिलती है वो सेकंड क्वालिटी की पार्ट्स हो जाते हैं ना, और जो आप जैनमैन मारुति सुजुकी का यूज़ करें लोगे तो फर्स्ट का बिल्कुल वो आपको 100% फर्स्ट का ही मिलेगा। ये देखो आप देख सकते हो, ये स्टीयरिंग रैक का बॉक्स है। हमने ये मारुति सुजुकी का ही 2 स्टीयरिंग रैक हमने अभी चेंज करी है, दोनों मारुति सुजुकी की ही यूज करी हैं।